सो फैमिली, मिथपैट का शादी से पहले हो गया डिवोर्स डिवोर्स डिवोर्स। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा पायल जोन कह रही है। सो मिथपैट और उर्मिला की शादी के बाद जस्ट पायल जोन ने वीडियो निकाली कि मिथपैट उर्मिला पर अत्याचार कर रहे हैं, फिर दहेज के लिए उत्पीड़न कर रहे हैं। सो गाइज, मिथपैट की शादी हुई थी, मैं भी बहुत ज़्यादा खुश थी उनकी शादी को लेके कि भाई हाँ, ये दोनों प्यार करते थे, इन्होंने शादी कर ली, बहुत अच्छी चीज़ है जो भी हुई है। लेकिन मिथपैट ने इतनी बुरी हरकत करी है। मिथपैट के पास पहले से ही बहुत सारा पैसा है भाई, वो बहुत बड़े यूट्यूबर है, अच्छा कमा रहे हैं, कपड़े पहन रहे हैं, अच्छा सब है उनके पास, लेकिन फिर भी यार पैसों की भूख मिथपैट के लिए है। लेकिन तभी भी मिथपैट को चैन नहीं आया। उनको वॉशिंग मशीन, पता नहीं क्या क्या, ड्रेसिंग टेबल वगैरह सब दिया जा चुका है, लेकिन फिर भी उन्हें चैन नहीं आया। तो उन्होंने शादी के तुरंत बाद ही उर्मिला को प्रताड़ित करना शुरू कर दिया कि